نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الامين المتين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين। आगाज़े गुफ्तगु से कबल एक मरतबा अपने आका व मौला हुज़ूर सैयद आलम सरकार अबद करार सैयदुल अंबियाए व मुरसलीन हुज़ूर अहमद मुस्तफा मोहम्मद मुस्तफा अलैहि तहियत व सना की बारगाहे बेकस पनाह में दुरूद सलाम का नजराना बसत अदब एहतराम जुमजुम कर पेश करें और पढ़ें اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحبه وسلم। कुरान हकीम में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया या अय्युहल्लज़ीन आमनु तक़ुल्लाह व कूनू मअ अस्सादिकीन, ऐ ईमान वालों अल्लाह से डरो और सच्चों के साथ में हो जाओ। तो अल्लाह से डरना ये बहुत अजीम नेमत है और ये मोमिन ही की शान है। और इस आयत करीमा में वसीले का भी पता चलता है कि अल्लाह से डर लिया आदमी ईमान ले आया फिर और उसका तकवा जो है वो बढ़ा तो उसने जो है आमाले सालेहा किए। लेकिन इरशाद हुआ वकूनू मअ अस्सादिकीन और सच्चों के साथ में हो जाओ। यहाँ पर जो है सच्चों का वसीला जो है वो जो है बताया गया। तो अल्लाह तबारक व तआला का बेपाया फजल एहसान है कि उसने हम सबको ये तौफीक अता फरमाई कि आज हम और आप अल्लाह तबारक व तआला के एक सच्चे महबूब बंदे की याद मना रहे हैं। और वो कैसा सच्चा है कि वो अपनी पूरी जिंदगी अल्लाह तबारक व तआला से डरता रहा। अल्लाह का खौफ और अल्लाह की खशियत उनको जो है नसीब रही। और एक सच्चे का दामन जो है इस तौर पर थामा के और इस जज्बे के साथ उसकी पैरवी की और उसके अहकाम की जो है वो तामीर की के मन तूशुदम तू मन शुदी ताकस न गोयत बाद अजी मन तू दी गरम मंदी गरी। यानी हजरत मुफ्ती आजम हिंद शहजादे आला हजरत ताजदार अहले सुन्नत हजरत अल्लामा मुस्तफा रजा खान नवरल्लाहु तआला मरकदहू की इस तौर पर जो है उन्होंने पैरवी की और ऐसे जो है फनाफ शेख के अल्लाह तबारक व तआला ने जो है उसका इनाम ये अता फरमाया। और ये हुजूर मुफ्ती आजम हिंद की करामत के हुजूर मुफ्ती आजम हिंद के जाहिर व बातिन का जलवा अल्लाह तबारक व तआला ने उनको अता फरमा दिया। और जब आदमी उनकी जियारत करता तो जो है ये समझ में नहीं आता कि ये हुजूर मुफ्ती आजम के मुरीद उनके शागिर जो है और उनके वलद अजीज की जियारत हो रही है कि हुजूर मुफ्ती आजम की जियारत हो रही है। ये अल्लाह तबारक व तआला ने जो है उन पर एहसान फरमाया। और तो उस जाते गिरामी का हम और आप आज उर्स मना रहे हैं जिसको हम और आप वलिये कामिल खुतबे वक्त हुजूर अमीन शरीयत हम शबीह मुफ्ती आदम हिंद
حضرت علامہ مفتی محمد سبطین رضا خان صاحب قبلہ بریلوی رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ کے نام نامی اس میں گرامی سے جو ہے جانتے اور پہچانتے ہیں. ان کی زندگی کیسی گزری اور سچوں کی زندگی کیسی ہوتی ہے, تو ان کی حیات و خدمات سے متعلق چند واقعات میں آپ سے گوش گزار کیے دیتا ہوں کہ حضور امین شریعت رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کی ولادت سوداگران محلہ سوداگران میں اپنے دادا حضور استاد زمن کے اس مکان میں ہوئی, اور بلکہ اس مقام پر جو ہے اس کمرے میں جہاں پر جو حضور مفتی اعظم ہند کی بھی جو ہے ولادت گاہ ہے, اور وہ حصہ اب یا تو جو ہے خانقاہ شریف میں جو ہے وہ شامل ہو گیا ہے یا یہ کہ جو ہے اس سے متصل ہے. بہرحال حضور امین شریعت کا بچپن جو ہے کیسا گزرا, ایک واقعہ اس کا میں جو ہے آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں کہ ابھی 10 برس کی عمر ہے اور حضور امین شریعت کے برادر اوسط حضرت صدر العلماء حضرت علامہ مفتی محمد تحسین رضا خان صاحب قبلہ محدث بریلوی, وہ بی بی جی مسجد جو مظہر اسلام سے متصل ہے تو وہاں پر ایک مسجد رہا کرتے تھے. ان کی زیارت کو حاضر ہوئے حضور صدر العلماء اور کچھ لوگ ان کے ساتھ میں تھے, تو ان بزرگ نے حضرت صدر العلماء سے پوچھا کہ سبطین میاں کو جانتے ہو؟ تو عرض کیا کہ وہ تو میرے بڑے بھائی ہیں. تو کہا کہ ہم بنگال میں تھے, وہاں ان کے نام کا اعلان ہو رہا تھا. ابھی 10 برس کی عمر ہے حضور امین شریعت کی, لیکن وہ حالت کشف سے نہ جانے کیا کیا جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں. تو کہتے ہیں کہ ان کو میرے پاس بھیجنا. پھر اگلے روز یا جب بھی حضور امین شریعت حاضر ہوئے ان کی بارگاہ میں, تو جب وہاں پہنچے تو انہوں نے اپنی مسند سے جو ہے وہ کھڑے ہو گئے, اپنی مسند جو ہے ٹھیک کرنے لگے, اور حضور امین شریعت کو وہاں پر جو ہے بٹھایا, اور پھر کہتے ہیں بیٹا کوئی حدیث پاک سناؤ. تو حضور امین شریعت نے حدیث پاک سنائی. پھر جو ہے جب امین شریعت وہاں سے رخصت ہوئے, اجازت طلب کی, تو جاتے جاتے یہ انہوں نے ان مجذوب نے فرمایا کہ لوگوں سے مخاطب ہو کے, جو لوگ وہاں پر تھے ان سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ اس شخص کے قدموں پر دنیا لوٹے گی, اس شخص کے قدموں پر دنیا لوٹے گی, اس شخص کے قدموں پر دنیا لوٹے گی, یہ فرمایا. اور پھر جب عمر شریف کچھ بڑی اور جو ہے زمانۂ طالب علمی آیا, تو اس میں جو ہے آپ کی جو ہے زمانۂ طالب علمی کی کیفیت کیا تھی اور جو ہے آپ کے علم کی کیفیت اس وقت کیا تھی, جو ہے اس سے متعلق ایک واقعہ آپ کو سناتا ہوں کہ حضور صدر شریعہ سے آپ جلالین شریف پڑھتے تھے, تو تفسیر جلالین شریف جب پڑھتے تھے تو ایسا ہوتا کہ حضور صدر شریعہ فرماتے کہ سبطین میاں تم پڑھو, عبارت کے لیے فرماتے کہ سبطین میاں تم پڑھو, کبھی فرماتے تحسین میاں تم پڑھو, اور کبھی کوئی دوسرا طالب علم عبارت پڑھتا اور اس میں غلطی کرتا تو کچھ ناراضگی کا اظہار فرماتے اور کہتے بیٹھ جاؤ, پھر حکم فرماتے سبطین میاں تم پڑھو, تحسین میاں تم پڑھو. یہ ان کے زمانے طالب علمی میں جو ہے ان کے علم کی کیفیت تھی. پھر جو ہے حضور مفتی اعظم ہند نور اللہ تعالی مرقدہ نے جو ہے از خود ان کو جو ہے تدریس کا جو ہے حکم فرمایا, فرمایا سبطین میاں پڑھایا پڑھانا شروع کرو, اور جو ہے حضور مفتی اعظم نے اپنے مدرسے میں مظہر اسلام میں جو ہے مدرس کی حیثیت سے جو ہے ان کا تقرر فرمایا. تو 6 سال
हुजूर अमीन शरीयत जो है वहाँ पर पढ़ाते रहे, फिर एक साहब के इसरार पर जो है हल्द्वानी तशरीफ ले गए। बहरहाल तो उनकी पूरी जिंदगी जो है वो दीन मतीन की खिदमत में जो है गुजरी, और जिस जमाने में 1963 में काकिया तशरीफ ले गए, तो आप जो लोग वहाँ जा चुके हैं या ये कि वहाँ के लोग हैं, तो वो अंदाजा कर सकते हैं, तसव्वुर कर सकते हैं कि उस जमाने में क्या हालात रहे होंगे, कि जंगली जानवर आ जाया करते थे जो है, और न जाने क्या क्या, और वहाँ पर हाल ये मुसलमानों का के नाम तो मुसलमानों वाला है, लेकिन एक वक्त में जो है नमाज रहे हैं और दूसरे वक्त में जो है वो बुत परस्तों के जो है त्योहार में उसमें जो है शिरकत भी कर ले रहे हैं, जो है उसमें भी जो है वो सब तफरिया मजालिस में जो है वो शिरकत भी कर ले रहे हैं। तो ये आलम था। तो वहाँ पर हुजूर अमीन शरीयत ने जो है खिदमत फरमाई दीन मतीन की निस्फ सदी से ज़ायद। अब आलम यह है कि मैं कह सकता हूँ कि और लोगों ने खुद भी मुशाहदा किया होगा कि सबसे ज्यादा या सबसे ज्यादा नहीं तो उन सूबों में तो कम अज कम जरूर है छत्तीसगढ़ के, जिन सूबों में जो है बारिश लोग दाढ़ी वाले और नमाजी बकसरत पाए जाते हैं। ये जो है हुजूर अमीन शरीयत जो कि एक आलिम रब्बानी थे, उनके कदमों की ये बरकत है। और जो है कैसी खिदमत फरमाई दीन की कि जो है न रिज़्क की जो है परवाह की, न जो है खतरात को जो है वो सामने रखा, जो है बस एक फिक्र थी। फरमाते हैं अपने एक शेर में कि जो है कुफर की कोई भी ताकत नहीं फेरेगी उसे, खिदमत दीन के लिए जिसने कसम खाई हो। तो इस पर जो है अमल करके भी दिखा दिया। और एक जगह लिखा कि दुनिया में आए हो तो लौहे हस्ती पे जो है एक ऐसा जो है ऐसे नकूश छोड़ जाओ कि जो है जो सदियों न मिट सके। तो जो है ये लिखा तो था ही, लेकिन जो है खुद इस पर अमल करके दिखा दिया कि तेरे इल्म फन को न भूलेगी दुनिया, भूले इल्म हिकमत अमीन शरीयत। और हुजूर ताजु शरिया फरमाते हैं कि जो है इश्क सरवर में मर कर अमर हो गए और फना हो के सुए जिना चल दिए, बाग अहमद रजा के गुले खुशनुमा मुस्कुराते सुए गुलसिता चल दिए, आगे आगे अमीन शरीयत गए। ये उस वक्त हुजूर अमीन शरीयत के जो है विशाल के वक्त जो है जब उनके आशिकों का हुजूम था बरेली में, हर चार जानिब जो है उनके आशिकों का हुजूम था, तो उसकी जो है एक अक्कासी हुजूर ताजु शरिया ने ये फरमाई के जो है आगे आगे अमीन शरीयत गए, पीछे अशकों के सैले रवा चल दिए। और खुद हुजूर ताजु शरिया को जो है इतना जो है अफसोस हुआ और गम हुआ कि जब मस्जिद छेमीनार में हुजूर ताजु शरिया ने जो है फातिहा के बाद दुआ फरमाई, तो जब अमीन शरीयत का नाम आया तो जो है रुहासु हो गए जो है, और जो है करीब था के जो है अष्ट बार हो जाते। और सन 2011 में जब काकेर की सरजमीन पर तशरीफ ले गए हुजूर ताजु शरिया, तो फरमाया कि जो है मैं यहाँ पर किसी जलसे के लिए नहीं आया हूँ, मैं सिर्फ हजरत की जियारत के लिए आया हूँ, मैं सिर्फ हजरत से मुलाकात करने के लिए आया हूँ। और फरमाते हैं कि अगर किसी को अल्लाह का वली देखना हो तो वो हुजूर अमीन शरीयत को देख ले। ये जो है वली रा वली नी शनासत के जलवे के ताजु शरिया पढ़े तेरे खुतबे, यह है तेरी शान व अज़मत अमीन शरीयत।
और खुद उनके वालिद गिरामी ने जो है हुजूर अमीन शरीयत के वालिद गिरामी ने जो खलीफा आला हजरत भी हैं, शागिर्द आला हजरत भी हैं, दामाद आला हजरत भी हैं और जो है बिरादर आला हजरत भी हैं और जानशीन उस्ताद ज़मन हैं, वो हुजूर अमीन शरीयत के मुताल्लिक फरमाते हैं कि बड़ा मेरा नायाब है, यानी मेरा बड़ा बेटा जो है वो नायाब है। ये किसकी गवाही है? एक तो वालिद है, फिर जो है आला हजरत खलीफा है, आला हजरत के जो है शागिर्द।